तो दोस्तों ये है हमारे पास है आईटेक का डीजल, और जो कि इसमें नॉकिंग की बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। तो इसकी ये चल चुकी थी गाड़ी 1.5 लाख के समथिंग, और अभी इसमें टाइमिंग किट जो कि अभी तक चेंज नहीं हुई थी। तो अभी हम इसमें टाइमिंग किट का पूरा सेट डालने वाले हैं, और जो कि इसमें जो ये रॉकर बोले जाते हैं ना, ये रॉकर और HLA दोनों सेट इसमें हम चेंज करेंगे इसके, वो भी दिखाते हैं हम। ये जो सामान हमने ओरिजिनल MGP से मंगवाया है, अभी सुजुकी मारुति कंपनी से मंगवाया जेन्युइन, ये देखिए। तो सभी हम इसमें जेन्युइन यूज़ करने वाले हैं। ये हमारे रॉकर बेरिंग है, ठीक है, और ये हमारी टाइमिंग चेन, इसमें जो ये आते हैं दोनों पूरी किट, तो हम सब इसमें पैड वगैरह ये देखिए, ये सब ओरिजिनल यूज़ करने वाले हैं इसमें। तो चलिए इससे पहले हम डालते हैं रॉकरों को HLA, और फिर गाड़ी को कंप्लीट करके साउंडिंग जो कि चेक करवाएंगे। तो चलिए पहले इन्हें लगाते हैं हम दोनों को, ये है HLA, और इसमें हम बताएंगे कि प्रॉब्लम इसमें कहाँ आती है और ये क्या ख़राब होता है इसमें। तो ये देख रहे हैं, अभी हम इसे को हल्का सा दबाएंगे, पुश करेंगे, ये ऐसे देखो, इसमें रख के दिखाते हैं, दिख नहीं रहा, ये हल्का सा पुश हो रहा है, हल्का सा मामूली सा। अगर ये ज़्यादा पुश होगा तो भी ये ख़राब हो जाएगा और पूरा दब जाएगा, मतलब नीचे ही रह जाता है। वो हम दिखाएंगे अभी तुम्हें ख़राब वाले को, तो वो भी ख़राब होते हैं। तो इन्हें चेंज कर दिए हमने, नए डाल दिए। तो अभी इसमें लगाएंगे हम तो अभी हमने इसमें प्रॉपर सब लगा दिए हैं, और प्रॉपर हमें ये चेक कर लेना है कि ये सब सारे मतलब प्रॉपर अच्छे से बैठे हैं इन पे, ठीक है। ये हमें सब अच्छे से चेक करना है, ये प्रॉपर तरीके से हमें बैठे हैं। और अब हम इसमें लगाएंगे पैकिंग। तो ये हमने लगा दिया पैकिंग, और जो कि हम इसे लगा रहे थे तो एक चीज़ और दिखी हमें, जो कि ध्यान नहीं दिया हमने, अभी जाके देखा इसमें दो चीज़ नहीं निकली थी। तो वो है ये मक्खी जो कि लगती है इनमें, प्रॉपर बैठता है टैपेट कवर, तो इसमें पहले से थी नहीं। तो अभी हम 2 ये लेके आए हैं, ये हमारे पास रखी थी पुराने सेकेंड हैंड में, ये इनमें पहले से थी नहीं, जो कि टैपेट कवर प्रॉपर नहीं बैठेगा तो भी आवाज़ कर सकता है। तो इन्हें हमने लगा दिए, ठीक है। तो चलिए इन्हें टैपेट कवर ये हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसमें पैकिंग भी लगा दी है हमने, अब बस इसे लगाएंगे। हमने अच्छे से साफ़ कर लिया। और जो कि एक चीज़ और, ये जब हमें टाइमिंग इसकी खोलनी है तो प्रॉपर तरीके से यहाँ से लॉक कर लेना है। टाइमिंग पुलर जी आते हैं दोनों, एक साइड लगता है और ये लगता है। तो जब हम इसे टैबलेट कवर खोलेंगे तो टाइमिंग लॉक करके खोलेंगे और लॉक ही करके इसमें चढ़ाएंगे। तो चलिए इसे लगाते हैं और इनके बुल्ट भी डालते हैं। तो ये और ये बुल्ट जो कि बड़ा होता है, सबसे अलग होता है, ये यहाँ पर डलता है इसमें पंप के पास। हाँ